वोल्टास की विंडो एसी में पीसीबी प्रॉब्लम कर रही है, चूहे की वजह से, शॉर्ट होने की वजह से पीसीबी शॉर्ट हो गई है। जो अभी देखिए में UVW है रहते हैं, जिसको हम निकाल लिए हैं, सारे सेंसर निकाल लिए हैं। ठीक है, सारे सेंसर हैं और इसको रिपेयर के लिए ले जा रहे हैं। इसको देख सकते हैं, ये इंडोर की पीसीबी है। डालो, इसको लगा इसको रख लो।